Please note that before we start, this video is not breaking any copyright law. This video is made by owner of this channel, and if you think it's breaking any copyright law, so please contact owner of this channel. Thanks for watching us by #BJ's Art Photos more than images. For any complaints, there is a link in description. एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो में। तो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ एक ऐसा ऐप जिससे आप बहुत सारी वेराइटी में रिंगटोन्स, वॉलपेपर, एनिमेटेड वॉलपेपर, थीम्स, वीडियोस डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका नाम है फोनकी। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा इसके अंदर दिए गए थीम्स। ये थीम्स सभी लॉन्चर के लिए होगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर गो लॉन्चर की थीम है, यहाँ जोकर वाली थीम ये दिख रही है। कुछ भी हो सकती है, कैसी भी थीम हो सकती है, या फिर ये लॉन्चर भी हो सकते हैं। यहाँ से आपको कौन से टाइप के चाहिए वो देख सकते हैं। बॉलीवुड के भी मिल जाएंगे, और यहाँ से आप ट्रेंडिंग भी देख सकते हैं कि कौन सा ट्रेंड में चल रहा है। यहाँ पर ऊपर स्क्रीनशॉट दिखेंगे। इस ऐप में बस एक ही खामी है, जो है बहुत सारी एड्स। अभी तो एड्स नहीं दिख रही हैं, लेकिन जब आप खोलेंगे तब आपको पता चलेगा इसमें एड्स होगी। यहाँ से आप लॉगिन भी कर सकते हैं। एक अच्छी बात है कि यहाँ सब चीज़ों की ज़्यादा वैरायटी है और सब कुछ फ्री है। मैं यहाँ पर मैं टैप करूँगा और यहाँ मुझे सजेशन मिलेंगे। ये मैं डाउनलोड दिया, ये मुझे पूछ रहा है कि मैं फाइल डाउनलोड करने के लिए इसको परमिशन दे सकते हैं, तो यहाँ से मैं अलाउ करूँगा। और ये मेरा डाउनलोड स्टार्ट हो गया। तो हम आशा करते हैं कि आपको हमारा ये ऐप का रिव्यू पसंद आएगा। आप हमारा पूरा वीडियो देखिए। इस बार हम कौन सा ऐप लाने वाले हैं वो नहीं दिखाएंगे, लेकिन एक बहुत बड़ी आपको बात बतानी है और न्यूज़ देनी है। तो प्लीज़ स्टे ट्यून फॉर ऑल। तो दोस्तों, ये तो बात हुई ऐप की। अब हम आपके लिए 20/5/17 को ला रहे हैं एक नई चैनल। जी हाँ, #BJ60 अब हिंदी में आएगा। 20/5/17 को हमारी चैनल हिंदी में आएगी, मतलब कि नई चैनल लॉन्च कर रहे हैं। ये चैनल जो आप देख रहे हैं वो इंग्लिश रिव्यू ही दिखाएंगी, और ये जो नई चैनल आने वाली है वो आपको हिंदी में रिव्यू दिखाएगी, जिसका मतलब है कि ऐप तो एक ही होगा, लेकिन उसका रिव्यू दो अलग अलग भाषा में आएगा। जिस तरह आपने इस चैनल को सब्सक्राइब किया, लाइक किया, अगर आपको हिंदी ज़्यादा पसंद है और हिंदी ज़्यादा समझ आती है, तो आप इस चैनल को भी लाइक कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं।